वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ज्ञान टेक सीरीज। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप इंस्टाग्राम यूज करते हैं और आप अपने इंस्टाग्राम पर स्टोरी को रिमेंशन करते हैं, लेकिन स्टोरी रिमेंशन पर आपको वहां पर साउंड एरर की प्रॉब्लम आ रही है, तो आप अपने रिमेंशन स्टोरी की साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाना होगा, सर्च बार में टाइप करना होगा इंस्टाग्राम, और ये रहा इंस्टाग्राम का ऑफिशियल ऐप। आपको अपने इंस्टाग्राम ऐप को अपडेट में क्लिक करके अपडेट करेंगे। अपडेट करने से बहुत सारे लेटेस्ट फीचर और बहुत सारे एरर फिक्स हो जाते हैं। इतना करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे। रिस्टार्ट करने के बाद जैसे इंस्टाग्राम पर आप रिमेंशन स्टोरी करेंगे तो आपकी साउंड प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी।